Good morning, students. Today I will teach you sound of vowel I. I G. तो I की साउंड है ई और G की साउंड है ग। बी आई जी। तो बी की साउंड ब ई ग, बिग। डी आई जी। डी की साउंड डी की साउंड ड ई ग, डिग। एफ आई जी। एफ की साउंड फ ई ग, फिग। एम आई जी। एम की साउंड म ई ग, मिग। अब साउंड ओ आई पी। तो वही आई की साउंड ई, पी की प। डी आई पी। डी की साउंड ड ई प, डिप। जेड आई पी। जेड आई पी। जेड की साउंड ज, आई की ई, पी की प, जिप। एस आई पी। तो एस की साउंड स ई प, शिप। एल आई पी। एल की साउंड ल ई प, लिप। आज हम ये दो साउंड ही करेंगे और यही हम नोटबुक में भी करेंगे। यही बेटा आपको अपनी नोटबुक में भी नोट डाउन करना है। आई जी और आई पी। बी आई जी, बिग। डी आई जी, डिग। एफ आई जी, फिग। एम आई जी, मिग। जे आई जी, जिग। डी आई पी, डिप। जेड आई पी, जिप। एस आई पी, सिप। एल आई पी, लिप। एच आई पी, हिप। एन आई बी, निप। यही बेटा आपको अपनी कॉपी में नोट डाउन करने हैं। थैंक यू। हैव ए नाइस डे।